हेलो गाइस, आज मुझे जाना था साक्षी। साक्षी में मुझे कुछ काम था, तो साक्षी जाने के बाद देखा इतना भीड़, तो भीड़ में हो गई हालत ख़राब। तो वापस आ गए हम लोग घर। फिर शाम में सब मिल के बनाए हम लोग प्लान डिमना जाने का, क्योंकि मौसम बहुत ही अच्छा था। इतना अच्छा मौसम का मज़ा लेते हुए हम पहुंच गए डिमना। यहाँ मस्त हवा चल रहा था, ये देखिए यहाँ का व्यू। फिर कुछ फ़ोटो लेने के बाद हम रुक गए इस ठेले पर। ठेले पर चाट खाए। चाट खाने के बाद हम लोग आ गए वापस घर। आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो करते हुए जाए।